अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज हमारे पास मोबाइल आया है आईटेल का मोबाइल है। इसका फॉल्ट ये है कि ये चार्जिंग सपोर्ट नहीं कर रहा, चार्जिंग नहीं कर रहा। तो ये आप लोग देख सकते हैं, मैंने डेटा केबल लगाई है, ये चार्ज बिल्कुल नहीं कर रहा। तो चलिए इसको खोल के चेक करते हैं इसका क्या फॉल्ट है। करते यार। हाँ? तो आप लोग देख सकते हो, हमने मोबाइल ओपन कर लिया है। तो इसका जो पुराना वाला जैक है वो हम लोग उतार लेंगे पहले। हमने पुराना जैक उतार लिए। तो अब जो जैक पोर्ट वाले पॉइंट है उनको थोड़ा ना वॉश कर लेंगे पहले। तो आप लोग देख सकते हो, जो हमारे बोर्ड वाले पॉइंट्स हैं जो हैं वो बिल्कुल वॉश हो चुके हैं। तो अब जो हम लोग न्यू जैक है उसको शोल्ड कर लेंगे पहले। तो हम लोग थोड़ा कैमरे को सेट कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से दिखे।
तो आप लोग देख सकते हैं हमने जो न्यू जैक है हमारा वो लग गया है। अब जो इसके जैक के पीछे वाले पॉइंट्स हैं उनको शोल्ड करेंगे पहले। अभी चार्जिंग लगा के देखते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं जो हमारा चार्जिंग वाला प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया। हमारी वीडियो लाइक